क्या आप जानते हैं दोस्तों, दुनिया में एक ऐसी भी पक्षी है जो जहरीली होती है। तो चलिए दोस्तों, हम बताते हैं। यदि आपको ऐसे तथ्यों से भरी वीडियो देखना अच्छा लगता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों, हुडेड पिटोही नाम की पक्षी जहरीली होती है, जिसकी त्वचा और पंखों में जहर होता है, जिसके संपर्क में आने से जलन, आंखों में आंसू आना, लकवा, यहाँ तक कि मौत की भी संभावना होती है।